कीट लागेंगी आज टीम तो यो लिया खराब सूट है, जान बदलना पड़ेगा। गेहूँ तो कती लौट गए बारिश में गायें भी कैसे इनका पट पटोले पट पड़े होंगे तो। और देखे जटाई का अपनी चढ़िया का देखिए देखिए मम्मी टोले लग गया होंगे तो कितना दर्द हो जाऊंगा। और डटा लग गया बेचारिया ने। यो केक है कि मेरा तो सब्जी करे ओला ने फोड़ कर और उसने सीधे पानी में गिर कर और अब फूट जाना जब नहल पत्ते उड़ के आ गए रोड पर तो क्या कहना ले बेटा। इनके सारे पत्ते लाग लाग आज हो गई बारिश आई थी। देखो कितने बड़े बड़े ओले थे रोड पर पड़े हैं। देखो क्यों का क्या हाल हो रहा है। देखो 1 घंटा बारिश में जटा लगा बच्चे ने भी देखो केस कल बच्चे के देखो सीधा किधर का है और सीट के सैंडल सारे बीज गए हम तो। मेरी ड्रेस देखो के खराब हो गई। और देखो रोड पर ओले देखो रोड पर
बर्फ पड़ी है। देखिए पर जम रहे हो कभी। मम्मी बैठ ले तो चलती चलती बनाएंगे। है तेरे पापा